तो हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग? वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस, कल के वीडियो में आपने देखा होगा कि हमारा एक हॉर्न की जो लाइट थी वो चल रही थी, उसका टाके मरा के हमारे अपनी जनानी आ चुकी है। ये शर्म आ रही है थोड़ी। तो चलो गाइस, पहले टाके लगवाने चलते हैं, फिर कनेक्शन करेंगे। ये रूस गया थोड़ा, तो चलो गाइस चलते हैं पहले। तो गाइस अभी हमने इसमें से हॉर्न कर लिया, तो चलो गाइस चलते हैं धन्य भाई साहब। तो चलो गाइस चलते हैं। तो गाइस अभी हम हॉर्न के टाके लगवाए हैं, 5 चलते थे। ये अपना धन्य भाई जनानी मेरी, अब ये इसमें हॉर्न फिट करते हैं और कनेक्शन कर देंगे ये रे। तो चलो गाइस पहले काम करते हैं, इसके चाबी से लगाते हैं। तो गाइस अभी हमने हॉर्न फिट कर लिया, इसकी वायरिंग करके आज इसको सेट कर देंगे। तारे लटक रही हैं, तारे सेट कर देंगे और अभी दुकान पे जाते हैं, रीलें पूछ के आएंगे रीलें कैसे लगती हैं। तो पहले वायरिंग कर देते हैं इसकी। हेलो भाई, सलाम बना रही है। सलाम बोला भाई। दूसरा मॉडल लाऊं ना? सही है, सही है। तो गाइस जी ये टांके मरवा गए थे, अभी हमने इसकी फिटिंग भी कर दी। आप देखो बहुत मस्त लग रही है। देखो आप, मोड चेंज हो रहे हैं और ये अपनी जनानी बैठी है लुगाइयों की तरह। तो गाइस देखो आप कितनी बढ़िया लग रही है। अब इसके कनेक्शन करते हैं, रीले लेके चलते दुकान पे। अगर देखते हैं मेरे चाचू को कुछ समझ में आता है तो लगा लेंगे हॉर्न भी। तो गाइस पहले रीले ले आते हैं। तो गाइस अभी हमने रीले और ये भी वायरिंग ले ली और ये तो दुकान पे निकल पड़ा। तो चलो गाइस आप भी चलते हैं दुकान पे। तो गाइस अभी हमने पूरी साइकिल पे रूट से लगा ली, सारी वायरिंग का काम हो गया। ये देखो ये हूटर भी बज रहा है, हूटर भी बज रहा है, रूट्स भी बज रहे हैं, चेक करो। ये रहा रूट का बटन, फुल पावर रूट्स भी बज रहे हैं। तो गाइस अभी सारा काम हो चुका है और इतने पागल जनानी है ये पागल। तो चलो गाइस नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। अपना सारा काम हो गया, तो नई मॉडिफिकेशन करेंगे, व्लॉग आ जाएगा। तो चलो गाइस चलते हैं, बाय।